بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين خاتم النبيين محمد وعلى آله وأهل بيته وصحبه أجمعين أما بعد قال الله تبارك وتعالى وجاهدوا في الله حق جهاده هو اجتباكم وما جعل عليكم في الدين من حرج ملة أبيكم إبراهيم هو سماكم المسلمين من قبل وفي هذا ليكون الرسول شهيدا عليكم وتكونوا شهداء على الناس فأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واعتصموا بالله صدق اللہ العظیم. اسلامی تاریخ کے اعتبار سے آخری مہینہ ذوالحج کہلاتا ہے اور پہلا مہینہ محرم. درمیان میں 10 مہینے ہیں. 12 مہینوں کا ایک سال ہوتا ہے. آخری مہینے کی بڑی فضیلت صرف اس کے نام سے ظاہر ہے کہ وہ حج والا مہینہ ہے, اور پہلے محرم کی فضیلت بھی اس کے نام سے ظاہر ہے. محرم محترم کے معنی میں ہے, حرام بھی محترم کے معنی میں ہوتا ہے. پورا نام محرم الحرام کہا جاتا ہے. لوگوں نے یہ سمجھا ہوا ہے کہ اس میں خیر کے, بھلائی کے, نیکی کے کام حرام ہیں, اس وجہ سے اس کو محرم الحرام کہا جاتا ہے. لیکن حقیقت یہ ہے کہ حرام نہایت قابل احترام کو کہا جاتا ہے. ساری دنیا جانتی ہے کہ دنیا کی سب سے بڑی مسجد کا نام مسجد حرام ہے. مسجد حرام اصلاً کعبۃ اللہ کو کہا جاتا ہے, اور چونکہ کعبۃ اللہ میں سب لوگ نماز نہیں پڑھ سکتے تو باہر بھی مسجد بنی ہوئی ہے, تو اس کا نام مسجد حرام ہے. تو اس کے یہ معنی تو نہیں ہے کہ وہاں جانا حرام ہے, بلکہ وہاں جانا تو ہر مسلمان صاحب استطاعت پر واجب اور فرض ہے, اور جس کو استطاعت نہیں ہے وہ بھی اگر کسی طریقے سے پہنچ سکے تو اس شرف ہے, عزت ہے, بزرگی ہے. مسجد حرام کے اندر پڑھی گئی ایک رکعت دوسری جگہ پڑھی جانے والی 100,000 رکعتوں کے برابر ہے. یہ فضیلت اس مسجد کو دی گئی, اس لیے اس کا نام حرام رکھا گیا, یعنی سب سے زیادہ عزت و احترام کی مسجد. ہر مسجد قابل احترام ہے, لیکن سب سے زیادہ قابل احترام وہ مسجد ہے جو دنیا میں سب سے پہلے بنی. ان اول بیت وضع للناس للذی ببکت مبارک وہدى للعالمین. سب سے پہلی مسجد, سب سے پہلا گھر جو عبادت کے لیے لوگوں کے واسطے بنایا گیا وہ ہے جو مکہ مکرمہ کے اندر ہے, بابرکت مکے میں ہے, جس میں اللہ نے اپنی قدرت کی نشانیاں بھی رکھی ہیں, لوگوں کی ہدایت کا سامان بھی رکھا ہے, اور ہر طرح کی اللہ تعالیٰ نے وہاں پر برکت رکھی. بلد اللہ الامین قرار دیا ہے اسے, اللہ تعالیٰ نے اس کی قسم کھائی اور فرمایا وَهَذَا الْبَلَدِ الْأَمِينَ, اس مبارک شہر کی قسم, امن والے شہر کی قسم, جو امن آج کی تاریخ میں بھی دنیا کے کسی خطے میں نہیں ہے وہ مکہ مکرمہ میں ہے. اللہ نے اس کو شہر امین, امانت والا شہر,
यानी अमन वाला शहर करार दिया है। الذين آمنوا ولم يلبسوا إيمانهم بظلم أولئك لهم الأمن وهم مهتدون। इसमें जुल्म से असल मुराद तो शिर्क है, लेकिन हर तरह का जुल्म इसके अंदर दाखिल है। उस हरम की घास नहीं उखाड़ी जा सकती, दरख्त नहीं काटे जा सकते, वहाँ की सरजमीन पर किसी जानवर को हलाल भी हो तो शिकार नहीं किया जा सकता, जानवरों को सताया नहीं जा सकता, भगाया नहीं जा सकता। ये सब आदाब इसलिए हैं कि वो बलदुल अमीन है, अमन वाला शहर है। अमन व अमान अल्लाह ताला ने वहाँ पर रखी हुई है, और इसके ख़िलाफ़ करने वालों को सख्त वार्निंग अल्लाह ताला ने दी हुई है। तो जैसे मस्जिद हराम है और जैसे बैतुल्लाह है अल्लाह का घर, अल्लाह के घर के नाम से कितनी मस्जिदें दुनिया में बनी हुई हैं, हमारे शहर हैदराबाद में कितनी मस्जिदें बनी हुई हैं, और एक से एक शानदार मस्जिदें बनी हुई हैं। बेशक वहाँ भी हुक्मरानों ने बहुत कीमती और शानदार मस्जिद बनाई हुई है, लेकिन वो जो असल मस्जिद हराम है बैतुल्लाह, वो तो एक सीधा सादा चार दीवारी का घर है। उस घर पर एहतरामन कवर चढ़ा दिया जाता है, बाकी ये है कि वो घर उतना ही है, पत्थरों का बना हुआ, चार दीवारी काले पत्थर से तामीर किया गया और सदियों से ऐसा चला रहा है। उससे खूबसूरत, उससे शानदार, उससे ज़्यादा दिलरुबा अल्लाह के घर दूसरी जगहों पर भी बने हुए हैं, यूरोप में बने हुए हैं, अमेरिका में बने हुए हैं, चाइना में उस ज़माने में जो लोगों ने बनाई, एक से एक खूबसूरत शानदार मस्जिदें बनी हुई हैं, और दूसरे मुल्कों में। लेकिन वहाँ जित नमाज पढ़ेंगे, चाहे कितनी बड़ी हो और चाहे कितनी कीमती हो, चाहे कितनी खूबसूरत हो, वहाँ एक रकत का सवाब एक रकत ही का है। अब मस्जिद हराम में और मस्जिद हराम के एक्सटेंशन में जहाँ पढ़ोगे तो एक रकत का सवाब एक लाख रकतों के बराबर अल्लाह ताला अता फरमाए, मामूली इजाफा नहीं है। और एक लाख तो अल्लाह का इजाफा किया हुआ है, हम उसका तसव्वुर भी नहीं कर सकते कि अल्लाह ने एक लाख किसको कहा है, किस फजल को कहा है, किस इजाफे को कहा है, हम तसव्वुर भी नहीं कर सकते। लेकिन अल्लाह ने कहा है और नबी ने खबर दी है, एक लाख वहाँ पढ़ेंगे तो इमारत को थोड़ा ही देखा गया, बल्कि सिर्फ इसको देखा गया कि वो बैतुल्लाह है, अल्लाह का घर है। हम भी एहतराम करते हैं, हम भी बड़ी इज्जत करते हैं, जहाँ भी देखते हैं बहुत से अल्लाह के बंदे। आजकल तो खैर इस दौर में अदब एहतराम नाम की चीज़ रह गई नहीं है मुसलमानों में, लेकिन चंद बरस पहले तक अगर उसकी फ़ोटो भी नज़र आ जाए तो लोग उसका एहतराम करते थे, ये बैतुल्लाह है, ये बैतुल्लाह की फ़ोटो है, ये उसकी तस्वीर है, उसका भी एहतराम लोग करते थे। तो क्यों करते हैं? शहरुल बैतुल्लाह होने की वजह से। तो फिर गौर करने की ज़रूरत है कि जैसे एक जगह को हुजूर अलैहिस्सलाम ने अल्लाह की तरफ मंसूब किया तो उसका एहतराम, उसकी आज़मत और मोहब्बत हमारे दिलों में बैठ गई, ऐसे ही एक वक्त को अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अल्लाह की तरफ मंसूब किया, वो वक्त मुहर्रम का है। हुजूर अलैहिस्सलाम से पूछा गया कि अय्युस्सियामी अफ़ज़ल या रसूल अल्लाह, नफिल रोज़ों के बड़े सवाब हैं, बड़ा अजर है, रोज़ा तो बहुत बड़ा अमल है, रोज़ा एक ऐसा अमल है जिसका सवाब अल्लाह ने मुकर्रर नहीं किया है, बाकी सारे आमाल का सवाब मुकर्रर कर दिया है, रोज़े का नहीं मुकर्रर किया कि मैं खुद दूंगा, जब दूंगा तो मैं दूंगा। तो सहाबा रोज़ा रखते थे कसरत से,
नफल रोज़े। उनके जहन में ख्याल आया कि बरस के 12 महीनों में एक महीने में तो रोज़े फ़र्ज हैं, बाकी 11 में जब चाहे रख सकते हैं। तो पूछें कि कब रखने में ज़्यादा सवाब है, कब रखना ज़्यादा अफजल है। तो सवाल किया कि अय्युस्सियाम अफजल या रसूल अल्लाह, सबसे ज़्यादा सवाब का रोज़ा नफिल कौन सा है, कब रखना है। तो हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, अफजलुस्सियाम बाद सियाम रमज़ान सियाम शहरिल्लाहिल मुहर्रम, रमज़ान के रोज़ों के बाद सबसे ज़्यादा सवाब के लिए अफजल रोज़ा नफिल अगर है तो वो अल्लाह के महीने मुहर्रम का है। शहरुल्लाह अल्लाह का महीना, तो बैतुल्लाह कहने पर उस ईंट पत्थर की कीमत इतनी क्यों बढ़ गई? बैत घर तो बहुत हैं, उस घर की कीमत क्यों बढ़ गई? वो तो कुछ भी नहीं है, चंद पत्थरों का मजमुआ है। उसकी कीमत, उसकी कदर, उसकी मंजिलत हर मोमिन के दिल में इतनी क्यों बढ़ गई? सिर्फ इसलिए बढ़ गई कि वो घर बनावट के एतबार से कितना मामूली क्यों ना हो, लेकिन उसे अल्लाह से जोड़ दिया गया और उसे बैतुल्लाह कह दिया गया, अल्लाह का घर। बस अल्लाह की निस्बत से जैसे अल्लाह अजीम है, उस घर की अजमत भी हमारे दिल के अंदर पैदा होगी। इसी तरीके से जब मुहर्रम के महीने को अल्लाह के नबी ने शहरुल्लाह कहा, अल्लाह का महीना, तो महीने तो 12 हैं, सब महीने ही हैं, लेकिन इस महीने ने अल्लाह की निस्बत की वजह से अपनी आज़मत और अपने एहतराम में इजाफा कर दिया। नहायत मोहतरम महीना, नहायत बाबरकत महीना मुहर्रम का महीना है। लेकिन पता नहीं लोगों को किसने बता दिया कि ये नहुसत का महीना है, ये बेबरकती का महीना है। नाम बदलते हैं तो ख्याल बदल जाता है, तसव्वुर बदल जाता है। आम तौर से हमारे इलाकों में मुहर्रम के महीने को मुहर्रम कहना लोगों ने छोड़ दिया और उसकी जगह पर शहादत का महीना बोलना शुरू किया कि ये शहादत, ये कौन सा महीना, ये शहादत का महीना है, ऐसे कहना शुरू किया, नाम बदल दिया। और फिर वहाँ से ज़हन में तसव्वुर आ गया कि यहाँ तो भाई इस महीने में हमारे प्यारे नबी के प्यारे नवासे को शहीद कर दिया गया, तो ये महीने में बरकत कहाँ है, ये महीने में तो नहुसत है, मलामत है, लानत है, ये उनके जहनों में बैठ गया। तो नाम बदलते हैं तो मुसम्मा भी बदल जाता है, उसका जिसका नाम है उसके बारे में ख्यालात बदल जाते हैं। जैसे हम बताते रहते हैं कि लैलतुल कद्र, लैलतुल बराअत, लैलतुल मेराज, ये नाम शरीयत में इस्तेमाल हुए थे, लेकिन लोगों ने उसका नाम रख लिया जगने की रात। तो जगने की रात जब से नाम रखा है उसका एहतराम ख़त्म हो गया, अब कोई एहतराम नहीं। अच्छे कपड़े पहनते हैं, सब कुछ करते हैं, लेकिन एक नमाज पढ़ लेते हैं मगरिब की, और बहुत सों की ईशा की नमाज भी नहीं होती, और मगरिब से घूमना फिरना तफरी करना ये करना शुरू होता है, सुबह तक चलते रहता है। क्यों? नाम बदल दिया। अल्लाह ने लैलतुल कद्र नाम रखा था, हमने उसका नाम जगने की रात रख लिया, तो कदर कोई भी नहीं कर रहा है, जग रहे हैं बस। सहाबा लैलतुल कद्र कहते थे, उलमा लैलतुल कद्र कहते हैं, आज भी नेक लोग लैलतुल कद्र कहते हैं, शब कद्र कहते हैं, तो वो कदर भी करते हैं। और जो नाम बदल लिया है वो कदर ही नहीं करता, जागता है खाली। ऐसे ही जब मुहर्रम उसका नाम था, मुहर्रमुल हराम, ये बोलना छोड़ के शहादत का महीना बोलना शुरू किया, शहादत के महीने के तरफ से तारीखी पस मंज़र बदल गया। हालांकि उलमा फरमाते हैं ये वो महीना है, अल्लाह ने कायनात का हर अजीम तर काम मुहर्रम के महीने की 10 तारीख को किया है। अल्लाह ने कायनात का हर हादसा, हर अजीब अजीम शान काम जो अल्लाह ने इस कायनात में किया और आइंदा भी करेंगे, तो वो मुहर्रम की 10 तारीख को करते हैं अल्लाह ताला। आइंदा भी मुहर्रम की 10 तारीख मुकर्रर है बहुत से कामों के वास्ते।
तो महीना मोहतरम, उसकी 10 तारीख और ज़्यादा मोहतरम। 10वीं मुहर्रम के रोज़े को हुजूर अलैहिस्सलाम ने फरमाया, मुझे यकीन है कि अल्लाह ताला इस रोज़े की बरकत से 1 साल के गुनाहों का कफ़ारा फरमा दे। सय्यात, शारहीन हदीस फरमाते हैं कि जहाँ कहीं भी कफ़ारे की बात आती है, वहाँ ये बात जहन में रहना चाहिए कि किसी अच्छे काम से गुनाहों का मिटना जो फरमाया गया है वो सच है, लेकिन गुनाह कबीरा नहीं मिटते, सगीरा गुनाह मिट जाते हैं। जो कबीरा हैं या हुकूकुल इबाद हैं, बंदों के हक हैं, वो किसी अमल से माफ़ नहीं होते, वो माफ़ी के तरीक़े से ही माफ़ होते। यानी अगर अल्लाह का हक है तो तौबा करके माफ़ होते, और अगर बंदों का हक है तो अदा करके माफ़ होते हैं। माफ़ कराने का तरीक़ा मुकर्रर है, लेकिन जो छोटे छोटे गुनाह चलते फिरते उठते बैठते आँखों से कानों से ज़बान से आदमी की हरकत और सकनात से कौल व फ़ेल से रोज़ाना होते रहते हैं, बेहिसाब होते रहते हैं, ये भी कुछ कम नहीं है कि वो माफ़ हो जाए अल्लाह ताला के फ़ज़ल से, किसी नेकी की बरकत से। तो आ हज़रत अलैहिस्सलाम ने फरमाया मुहर्रम का रोज़ा 1 साल गुजरे हुए के छोटे छोटे जितनी लग़्ज़िशें हैं हमारे ज़िम्मे, सब का कफ़ारा अल्लाह कर देते, माफ़ कर देते। अब पूरे महीने की ये फजीलत फरमा दी कि ये शहरुल्लाह है, अल्लाह का महीना है, इसमें ख़ास बरकत है, अल्लाह से निस्बत होना ही काफ़ी है उसकी फजीलत और बरकत के वास्ते। और आज तक मुसलमानों के जहनों में खुसूसन थोड़ी ज़्यादा उम्र के जो मुसलमान हैं उनमें खुसूसन जो औरतें हैं वो किसी कीमत पर नहीं मानती कि आप शादी करना चाह रहे हों और मुहर्रम में कर लें, वो किसी कीमत पर नहीं मानती। आप कारोबार का आगाज़ करना चाह रहे हो और मुहर्रम में करो, वो तो कहते हैं भाई मुहर्रम तो मातम का महीना है, इसमें रोते धोते रहना चाहिए, इसमें कोई अच्छा काम क्यों करें, क्योंकि नवासे रसूल की शहादत हुई। तो सबसे पहली बात यह है कि किसी भी हादिसे मौत पर 3 दिन से ज़्यादा गम मनाना इस्लाम जायज़ नहीं रखा हुआ है, सिवाय बीवी के वो शोहर के इंतकाल पर 4 महीने 10 दिन तक सोग मनाई, और उसका सोग भी ऐसा नहीं है, वो जो चाहे खा सकती है, जो चाहे पहन सकती है, लेकिन संवरने वाली चीज़ों का इस्तेमाल न करे। इसको बन्ना ठन्ना कहते हैं, बहुत कीमती लिबास जो तकरीबात में इस्तेमाल होता है या नहायत खुशी के मौाक़े पर जैसी अपनी वज़ाकता बनाती, ये न बनाए। बाकी कलर के कपड़े भी पहन सकते हैं, नहा धो सकते हैं, वक्त पर नमाज़ पढ़ना है, वक्त पर तिलावत करना है, जो अच्छा खाना चाहें खा सकते हैं, सेहत का ख्याल रख सकते हैं, इलाज मालजा कर सकती है बेवा, सब काम कर सकती है। सिर्फ 2 शर्तें होती हैं, एक ये कि अपने शोहर के घर से न निकले जहां उसके शोहर की मौत हुई, और दूसरे ये कि बनने संवरने का काम ना करें, बनने संवरने का काम ना करें। ये 2 शर्तों के साथ 4 महीने 10 दिन गुजार के फिर वो भी आज़ाद हो जाती। और औरत के अलावा जितने रिश्ते हो सकते हैं दुनिया में, बीवी के अलावा, खुद शौहर अगर बीवी मर जाए तो 3 दिन से ज़्यादा सोग नहीं बना सकता, मातम नहीं कर सकता 3 दिन से ज़्यादा, बच्चे बाप की मौत पर माँ की मौत पर 3 दिन से ज़्यादा गम नहीं कर सकते, माँ बाप औलाद के सदमे पर 3 दिन से ज़्यादा गम नहीं कर सकते, भाई बहनों के, बहन भाइयों के 3 दिन, बस 3रे दिन सबको नॉर्मल लाइफ पर आ जाना चाहिए। कोई ऐसी हरकत जाहिर नहीं करनी चाहिए कि मैं मगमूम हूँ, क्यों, इसलिए कि ज़िंदगी मौत अल्लाह के हाथ में है, अल्लाह के अख्तियार में है, अल्लाह मालिक है, वो जिसको चाहे ज़िंदा कर सकते, जिसको चाहे मौत दे सकते।
हम अगर रुसे हुए रहेंगे तो नाराज़गी का इजहार होगा कि आपने ऐसा क्यों किया, हमें पसंद नहीं आया। और नाराज़ होना ईमान को गारत करेगा। इसलिए तीन दिन तो तबीयत की मजबूरी की वजह से अल्लाह ने हमारे लिए छूट कर दी कि भाई इंसान फितरी तौर पर मजबूर रहता है, इसलिए तीन दिन छोड़ दो इसके। अगर ये कोई वक्त पे खाता नहीं और ये नहीं करता, रोता धोता रहे तो ठीक है भाई, रहने दो, कोई बात नहीं, इंसान है, तकलीफ़ हुई है, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने रियायत फरमा दी। लेकिन अल्लाह ने हमें पैदा किया, अल्लाह को मालूम है कि तीन दिन के बाद इसकी ज़रूरत ही नहीं है हमें। जब ज़रूरत ही नहीं है, अल्लाह ने ये इजाज़त ख़त्म कर दी कि तीन दिन के बाद कुछ गड़बड़ मत करो, रोना है रो, कोई बुरी बात नहीं, लेकिन अपने काम में लग जाओ, नॉर्मल लाइफ पे आ जाओ, जो तुम्हारे मामूलात हैं शुरू कर दो सब, उसमें लग जाओ काम। ये राज़ी रहना है, राज़ी रहने की अलामत है कि हम अल्लाह से राज़ी हैं, यह इसकी अलामत। तो अब इतने साल हो गए, 1400 करीब करीब 1400 साल हो गए, यानी 1380 बरस गुजर गए सैयदना हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की शहादत को। अब क्या गम, जब तीन दिन के बाद इजाज़त नहीं थी तो अब कहाँ से 1380 बरस के बाद हम गम करने के लिए बैठे हुए हैं। यानी तो जो लोग करते हैं वो जाने, उनका अकीदा जाने, हम तो मुसलमानों से सुन्नियों से बात कर रहे हैं। सुन्नी मुसलमान उसको कहा जाता है जो अहलुस्सुन्नत वल जमात के तरीक़े पर हो। सुन्नी मुसलमान उसको कहा जाता है जो सैयदना मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और उनके सहाबा के तरीक़े पर हो। और शिया मुस्लिम उसको कहा जाता है जो हुजूर अलैहिस्सलाम के सहाबा से नाराज़ हो और उनका अपना तरीक़ा हो ज़िंदगी गुजारने का। उनको शिया मुस्लिम कहा जाता है दुनिया में, उनमें बाज़ मुस्लिम कहे जा सकते हैं और बाज़ कट्टर पसंद ऐसे हैं कि मुस्लिम भी नहीं कहे जा सकते, दोनों तरह के लोग हैं उनके। लेकिन हम उनसे बात नहीं कर रहे हैं, उनकी मर्ज़ी है कि वो जो चाहें करें, हर एक का दीन है लकुम दीन हुकुम वली दीन। हमारा दीन क्या सिखाता है, हम अहलुस्सुन्नत वल जमात का दीन क्या था जो नबी से और सहाबा से हम तक पहुँचा है। ख़ुद ये हदीस सैयदना हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने, सैयदना हसन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने अपनी वालिदा से रिवायत की है, सैयदा फ़ातिमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा से। और सैयदा फ़ातिमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम से रिवायत की है कि जिसको कोई मुसीबत पेश आए वो मुसीबत पर फौरन कहे इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन, और उसके बाद ये मुसीबत जब जब उसको याद आए तो उसको चाहिए कि इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन दोहरा ले। जब भी याद आए, चलो 1400 साल के बाद याद आए, आज हमें याद आ जाए कि हमारे आका के प्यारे चहीते नवासे को शहीद कर दिया गया था जुल्म और जबर के साथ, कस्मा पुरसी में, गरीबुल वतनी में, परदेश में, हर मुस्तफ़ा से नस्बत रखने वाले के दिल में गम होगा, तकलीफ़ होगी, हमें भी होगी। लेकिन हमें खुद हज़रत हसन क्या फरमा के गए हैं, हज़रत फ़ातिमा क्या फरमा के गई हैं, हुज़ूर अलैहिस्सलाम क्या फरमा के गए हैं, इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन पढ़ो, अल्लाह से राज़ी रहो, अपने काम में लगे रहो, अल्लाह से राज़ी रहो। तो सुन्नियों को तो चाहे कितना बड़ा हादसा याद आ जाए, क्या सैयदना हुसैन की शहादत से बड़ा कोई वाक़या नहीं है इस्लाम की तारीख में? सैयदना हुसैन से ज़्यादा बड़ी शहादत सैयदना अली करम अल्लाह वजहू की, उनके वालिद की है, उनके भाई हज़रत हसन को जहर खिला कर शहादत ही की नींद सुलाया गया है। हज़रत हसन तो उनसे बड़े भाई हैं, वो भी गम के काबिल हैं, उनके अब्बा हज़रत अली भी जिनको शहीद किया गया है। आज तक दुनिया को नहीं मालूम कि सैयदना अली करम अल्लाह वजहू का सर कहाँ दफन है और धड़ कहाँ दफन है, क्या वो गम के काबिल नहीं?
सैयदना उस्मान इब्ने अफ़ान रज़ी अल्लाह ताला अन्हु जो हज़रत अली के साड़ू भी थे और हुज़ूर अलैहिस्सलाम के वो भी दामाद थे, दो बेटियों से दामाद थे, इसीलिए ज़ुन्नूरैन कहा जाता है। नूर एक रोशनी को कहा जाता है, नूरैन दो रोशनियों को कहा जाता है, ज़ुन्नूरैन दो रोशनियों वाला हज़रत उस्मान का ख़िताब है ज़ुन्नूरैन, क्योंकि दो हुजूर की बेटियां इनकी ज़ौजियत में रही हैं एक के बाद एक, इसलिए ज़ुन्नूरैन कहलाते हैं। इनको भी इससे भी ज़्यादा ज़ुल्म के साथ शहीद किया गया, इस हाल में कि वो अमीरुल मोमिनीन थे, इस हाल में कि वो मुसलमानों के बादशाह थे, फिर भी उन पर ज़ालिमों ने ज़ुल्म करके क़ैद में रख कर बड़ी बेकसी बेबसी और मजबूरी के साथ शहीद। तो क्या सैयदना हज़रत उस्मान का गम नहीं होना चाहिए? फिर उनके ऊपर सैयदना उमर है जो हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम के वज़ीर हैं इस दुनिया में। फरमाया मेरे हर नबी के दो वज़ीर होते हैं दुनिया में, मेरे दुनिया के दो वज़ीर अबू बकर उमर हैं। हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम जब किसी के सामने कोई बात रखते और वो उस बात पर ताज्जुब करता, बाज़ बातें ताज्जुब की होती हैं, जैसे मैं कई दफ़े सुना चुका होगा आप लोगों को कि एक आदमी बैल पर बैठकर जा रहा था, कहीं सही बुखारी में हदीस है कि एक आदमी बैल पर बैठ के जा रहा था और बैल चूँकि चल नहीं पाता है तो आहिस्ता आहिस्ता चलता है, दौड़ना कहाँ उसे आता, घोड़ा दौड़ सकता है, खच्चर दौड़ सकता है, गधे को भगा सकते हैं, लेकिन बैल को कैसे भगाएंगे, उसको भागना ही नहीं आता। तो इसने बैल को दौड़ाना चाहा, दो चार वक्त उसको चाबुक लगाई, उसने देखा कि साहब मेरे ऊपर बैठ के मुझे चला भी रहा है और मार भी रहा है। तो अल्लाह ने उस मजलूम को ज़बान दी, उसने सर ऊपर की तरफ किया और ऊपर बैठे हुए मालिक से कहा कि जनाब मैं खेती बाड़ी के लिए पैदा किया गया हूं, सवारी के लिए नहीं पैदा किया, सवारी कर रहे हो ना हक मेरे ऊपर और जुल्म भी कर रहे हो, यह था मतलब उसका। तो हुजूर अलैहिस्सलाम ने जब यह किस्सा सुनाया सहाबा को तो सहाबा ने कहा कि सुभान अल्लाह, क्या बैल बात कर सकता है? ये ताज्जुब, ऐसे मौके पर सहाबा को भी ताज्जुब हो जाता था, अजीब चीज़ सामने आती तो अजीब थी, बैल ने इतना अच्छा कैसे कह दिया कि अल्लाह ने मुझे खेती बाड़ी के लिए बनाया है, सवारी करने के लिए नहीं बनाया है। तो सुभान अल्लाह, क्या बैल भी बोलता है या रसूल अल्लाह? तो हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम क्या जवाब दे रहे हैं? हर ऐसे मौके पर अहादीस में मौजूद है, बुखारी में और दूसरी हदीस की, हुजूर ने फरमाया कि नाम आमंतु बिही व अना व अबू बकर व उमर, मैं इस पर ईमान रखता हूँ इस किस्से के सही होने पर, और अबू बकर भी रखते हैं उमर भी रखते हैं। रावी कहते हैं कि वहाँ ना अबू बकर थे ना उमर थे, लेकिन हुजूर अलैहिस्सलाम गायबाना भी अपने ईमान में उनको शरीक करते थे, अपने अफ़आल में उनको शरीक करते थे, इन दोनों को हमेशा। ज़हब तो अना व अबी बकर व उमर, मैं अबू बकर उमर जा रहे थे, मैं अबू बकर उमर ये कर रहे थे, मैं अबू बकर उमर, हत्ता के हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं कभी कभी मुझे ख्याल होता था कि कभी वो दोनों के साथ हमारा भी नाम ले लें हुज़ूर अलैहिस्सलाम, दोनों का ही लेते हैं हमेशा, तो दोनों का ही लेते थे, इतना अपने आप से उनको जोड़ के रखा हुआ था, यहाँ तक के वफात के बाद भी दोनों आपके साथ हैं, कोई जुदा नहीं कर सका, कोई जुदा नहीं कर सकेगा। शियों का यह मानना है कि उनकी जब हुकूमत होगी मदीने में, अल्लाह बेहतर जानता है कि होगी नहीं होगी, लेकिन उनका मानना यह है कि जब होगी तो हम कब्र रसूल को खो देंगे और उनमें से अबू बकर उमर की लाशों को निकाल कर खजूर के तने पर लटकाएंगे, सूली देंगे, नेज़े मारेंगे, चीरेंगे, फाड़ेंगे,
फिर जलाएंगे, फिर राख दरिया में बहाएंगे और उसके बाद ज़मीन पर सजदा करेंगे। उस वक़्त तक इस ज़मीन को अबू बकर उमर की वजह से वो नापाक समझते हैं और इस ज़मीन पर सजदा नहीं करते। वो या तो करबला की मट्टी पे करते हैं या वहाँ की कोई चटाई लाते हैं उस चटाई पे करते हैं, लेकिन ज़मीन पे नहीं करते। ज़मीन नापाक है क्योंकि इसमें अबू बकर उमर दफन है। तो उनका अकीदा है, उनको सलामत, हमें क्या करना है। वो जो अकीदा रखना चाहें रख ले, ज़बरदस्ती थोड़े ये दुनिया में, हिसाब तो क़यामत में होगा। इन्ना इलैना इयाबहुम सुम्मा इन्ना अलैना हिसाबहुम। उन्हें साबित कर लेना है कि ये अकीदा सही है या गलत है, उनको साबित कर लेना। इसलिए हमें इससे कोई मतलब नहीं, लेकिन हम आपसे ये कहते हैं कि जगह जगह अपने आमाल व अफ़आल में उनकी नक़ाली क्यों कर रहे हो जिनका अकीदा हमारे अकीदे से 100% अलग हो गया है, उनकी नक़ाली क्यों कर रहे हैं। हमारे बहुत से नौजवान लड़के और लड़कियां दीन के हवाले से तो खैर जानते भी नहीं होंगे, लेकिन फैशन के हवाले से उनको भी शौक़ हो जाता है कि साहब हमारे साथी, हमारे क्लास फेलो और हमारे कॉलेज के दोस्त वगैरह या रिश्तेदार भी किसी के हों तो वो लोग पहन रहे हैं काले कपड़े, तो हम लोग भी पहनेंगे काले कपड़े। वो एज ए फैशन पहन रहे हैं, लेकिन अल्लाह के हाँ आपकी नीयत क्या है ये नहीं देखा जाएगा, आपका अमल क्या है यही देखा जाएगा। इस अमल में देखिए, अच्छे काम में नीयत के बगैर कोई हमारा बदला नहीं है, लेकिन बुरे काम में अच्छी नीयत का कोई एतबार नहीं। बुरे काम में अच्छी नीयत का कोई एतबार नहीं। अच्छे काम में गलत नीयत कर लो तो वो काम भी चला जाएगा हाथ से। इसलिए कोई ये ना समझे कि भाई गलत काम हम अच्छी नीयत से कर रहे हैं। अच्छी नीयत से गलत काम कितना ही अच्छी नीयत से करो, गलत ही होगा, गुनाह ही होगा, पकड़ ही होगी अल्लाह के पास। ये फैशन हमें नहीं करना, सुन्नी मुसलमानों को ये फैशन नहीं करना है। हम इस मुल्क में हर एक को आज़ादी है अपने दीन पे चलने की, चलेंगे वो। कोई किसी को कोई किसी से एतराज नहीं, लेकिन हम आपसे कहते हैं कि कभी ये हरकत बिला इरादा भी नहीं करना चाहिए, बल्कि यह तय करके रखना चाहिए। अपने यहाँ कुछ सूट हों काले रंग के, हमने अपने ख्वाहिश से बना लिया हो, पहनना नाजायज़ नहीं, लेकिन इस महीने में और अगले महीने में नहीं इस्तेमाल करें। अगले महीने तक रोको उसको, इस्तेमाल मत। काली टोपी भी मत पहनो, काली सदरी भी मत पहनो, शादियों में काली शेरवानी भी मत पहनो। किसी तरह मुआफ़क़त मत बताओ उनको जो हमारे सहाबे किराम के बागी हैं, उनको कोई मुआफ़क़त मत बताओ कि एक आदमी बढ़ गया, देखने में बढ़ जाएगा एक आदमी। किसी के मैन पावर में, अददी कुव्वत में इजाफा करना भी उसकी मदद करना है। इसलिए हमें इस मौके पर नहीं करना है। हाँ, पहनना जायज़ है, पहनो, कब, जब ये वक्त ख़त्म हो जाए। मन तशब्बह बिकौमिन फहुवा मिन्हुम, जो जिस कौम की मुशाबहत ज़ाहिरी इख्तियार करेगा उसी में शुमार किया जाएगा अल्लाह ताला के पास। इसलिए इन दिनों एहतियात करना मुसलमानों का फरीज़ा है कि इन दिनों में मुसलमान शादी ब्याह में, बहुत से लोगों के पास, बड़े बुज़ुर्गों के पास काले रंग की शेरवानी है, बहुत से पसंद से पहनते हैं, पहन लो। और दिनों में, ये 40 दिनों में मत पहनो। ये 40 दिन मुहर्रम की पहली से शुरू होकर सफ़र की 10वीं तक, यानी सफ़र की 20वीं तक चलती है। 10 तारीख को सैयदना इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु शहीद किए गए थे। मुहर्रम की 10 तारीख को शहीद किए गए थे। अब 10 तारीख के बाद 40वां करते हैं 20 सफ़र को, अगले महीने की 20 तारीख को रवाफिस के यहाँ उनका 40वां होता है। उस वक़्त तक वो अपने ख़ास लिबास में होते हैं, मातम का लिबास उसको कहते हैं। हमारे नबी के ने हमारे अकीदे के मुताबिक 3 दिन से ज़्यादा मातम की इजाज़त नहीं दी, और मातम में भी कोई ख़ास वज़ा इख्तियार करने की इजाज़त नहीं दी। इस वजह से हम इसमें शिरकत किसी भी तरीक़े से ना करें। बसा औक़ात मजमा बढ़ जाना भी एक ताकत होता है, एक मदद होती है, तो हमें इससे एहतियात करना चाहिए। अब आपकी पसंद है, पहनी है,
लेकिन 20 सफ़र के बाद रबीउल अव्वल का महीना शुरू होने के बाद पहन लीजिए, कोई हरज की बात नहीं है। काला कपड़ा मना नहीं है, हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी पहना है, लेकिन गम के हवाले से पहनने की कोई इजाज़त नहीं है। ये तो बदअकीदगी है और बदअकीदगी का हम साथ नहीं दे सकते किसी। कहने को छोटी छोटी बातें हैं लेकिन हकीकत में इसका असर बहुत दूर तक पड़ता है और इसका नतीजा खौफनाक निकलता है। हमें मरना है और अल्लाह के और अल्लाह के हबीब के सामने जाना है और अपने नबी से अपनी शफाअत कराना है। कोई ऐसा काम नहीं करना चाहिए जो नबी की तकलीफ का सबब हो और उनके दीन के खिलाफ करने से उन्हें तकलीफ होती है। ये उनका दीन नहीं है जो रवाफिस कर रहे हैं, मुख्तलिफ महलों में हैं। हैं भाई, ठीक है, हम किसी से झगड़ नहीं रहे, किसी से भिड़ नहीं रहे, तुम्हारा दीन तुम्हारे साथ है भाई, ठीक, अल्लाह को आपको जवाब दे लेना है, आपको साबित कर लेना है, मगर मेरे पास जो दीन है इसमें कोई गुंजाइश नहीं, इसलिए हम तो नहीं करेंगे कुछ भी। मवद्दत मोहब्बत, बाज़ लोग कहते हैं भाई दोस्त की मोहब्बत में, दोस्त की दोस्ती में, तो ज़्यादा बड़ा दोस्त नबी है या ज़्यादा बड़ा दोस्त शिया है आपका, कौन ज़्यादा बड़ा दोस्त है? अगर नबी दोस्त हैं, सहाबा दोस्त हैं, तो नबी के और सहाबा के दुश्मनों से हम अलाहदा हैं। हम उनकी दोस्ती के मुकाबले में इनकी दोस्ती बचा के रखें। अल्लाहु वलीयुल लदीना आमनु युखरिजुहुम मिनज़्ज़ुलुमाति इलन्नूर। अल्लाह ईमान वालों का वली है, दोस्त है, और दोस्ती का हक अदा करता है कि उन्हें बेदीनी के अंधेरों में से निकाल कर सुन्नत की रोशनी में लाता है, बिदअत के अंधेरों में से निकालता है, शिर्क के अंधेरों में से निकालता है, कुफ्र के अंधेरों में से निकालता है। निकाल के क्या करता है? इलन नूर, रोशनी में लाता है, ईमान की, तौहीद की, इत्तबाए सुन्नत की, हुब्बे रसूल की रोशनी में लाता है। अल्लाह ने ला दिया हमें, हम फिर उधर जा रहे, हम फिर अंधेरे की तरफ लौट रहे। तो सही बुखारी में हदीस है कि तीन चीज़ें जिसे नसीब हो जाएंगी उसे ईमान की हलावत नसीब हो जाएगी, उनमें से एक बात यह भी है कि ईमान लाने के बाद कुफ्र की तरफ लौटना इतना नागवार हो जाए जितना कि दहकती आग में डाला जाना नापसंद होता है, इतना नापसंद हो जाए कुफ्र की तरफ लौटना। तो अल्लाह ने अंधेरों से निकाला अपने करम से और रोशनी दी, तौहीद की रोशनी, इत्तबाए सुन्नत की रोशनी, इश्क मुस्तफ़ा की रोशनी, अपने खौफ खशियत की रोशनी। अल्लाह ने ऐसी पाकीज़ा रोशनियाँ हमें अता फरमाई हैं, हम इन रोशनियों को छोड़ करके फिर अंधेरे की तरफ जाएं, फिर अंधेरे की तरफ जाएं, तो यह हमारे लिए जायज़ और दुरुस्त नहीं है। और अल्लाह नाराज़ हो जाएगा, मैंने तुम्हें अंधेरे से निकाला, तुम अंधेरे में घुसे, फिर अंधेरे में घुस गए। तो जो लोग बदअकीदा हैं उन लोगों की तरफ किसी किस्म की हिमायत नहीं करना चाहिए। जब वो इतने कट्टर हैं कि आपकी कोई बात मानने के लिए तैयार नहीं है, तो आप काहे को नरम बन रहे हो? आप भी अपनी जगह मजबूत रहो, आप भी अपने अकीदे के ऊपर कायम रहो और मजबूती के साथ चलते रहो। ये बात ध्यान में रखने की है और बहुत ज़रूरी बात है। इस ज़माने में, इन दिनों में बहुत से मुसलमान खुराफात सब चलाते रहते हैं, उनमें से कोई चीज़ नबी की सुन्नत नहीं, किसी चीज़ को अहले सुन्नत ने कबूल नहीं फरमाया है, सब उनके पास से लिए हैं और उनके साथ कर रहे हैं, चला रहे हैं घरों के अंदर काम, और उसे बड़ा कार्य खैर समझ रहे हैं, सवाब की बात समझ रहे हैं। याद रखिए, ईसाले सवाब भी उसी तरीके से मोतबर है जिस तरीके से सरवर आलम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने ईसाले सवाब का तरीक़ा बताया है। जो आपने नहीं बताया वह सब बेकार है, गैर मोतबर है, उससे कोई फ़ायदा हासिल होने वाला। हर काम शरीयत की रोशनी में होना चाहिए, हर काम सुन्नत के मुआफिक होना चाहिए, सुन्नत रसूल और सुन्नत सहाबा के मुताबिक होना चाहिए। ये बहुत से लोग सुन्नत रसूल को तो मान लेते, सुन्नत सहाबा को नहीं मानते, वो भी बदअकीदा लोग हैं। सहाबे किराम हुज्जत हैं दीन में, सहाबे किराम दलील हैं और सबूत हैं, उनके कौल व फ़ेल व तकरीर को सुन्नत माना गया है तमाम मुहद्दिसीन के नज़दीक। हुज़ूर अलैहिस्सलाम के कौल फ़ेल और तकरीर को, सहाबा के कौल व फ़ेल व तकरीर को सुन्नत माना गया है, इसलिए उससे भी जिसको एलर्जी है वो भी बदअकीदा है, वो भी सही नहीं।
सही अकीदा अहलुस सुन्नत वल जमात का ये है, नबी और उनके असहाब के तरीक़े पर कायम, नबी और उनके सहाबा रिज़वानुल्लाह अलैहिम अजमईन के रस्ते पे चलो। इसलिए सहाबे किराम की आज़मतों को अपने घर में ज़िक्र कीजिए, अपने घर में बयान कीजिए, बच्चों को सुनाइए, बीवियों को सुनाइए। ऐसी जाहिल बीवियाँ करते वक्त में सोचा भी नहीं है कि कुछ दीन सीखा है कि नहीं सीखा, कुछ नहीं सीखा। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था, तुनकहुल मरअतु ले अरबईन ले मालिहा वले हसबिहा वले जमालिहा वले दीनिहा फज़फुर बिज़ाति दीन तरीबत यदाक। ए मुखातब, लड़कियां ब्याह के लाई जाती हैं चार वजूहात से। कभी उनको उनके हुस्न की वजह से पसंद किया जाता है, जैसे लव मैरिज में हो रहा है, सिवाय हुस्न के कोई बेस ही नहीं है उसका, और इसी वजह से सब टूट टाट होकर किस्से खराब होते रहते हैं। तुनकहुल मरअतु ले अरबईन, औरत या तो हुस्न देखकर पसंद की जाती है, या माल को देखकर पसंद किया जाता है, या उसके खानदानी हैसियत को, स्टेटस को देखकर पसंद किया जाता है, या उसके दीन को देखकर पसंद किया जाता है। ऐ मुसलमानों, तुम लड़कियों को उनके दीन की बुनियाद पर ब्याह के लाओ और दुनिया आखिरत में कामयाब हो जाओ। ये हुजूर अलैहिस्सलाम ने तजजिया करके खुद ही एक बता दिया, चार में से इसको आगे रखो, और भी देखना हो तो दूसरे नंबर पे देख लो, तीसरे नंबर पे देख लो, लेकिन पहले नंबर पे दीन देखो कि दीन है तो कबूल है और दीन नहीं है तो कबूल नहीं है। कितनी ही हसीन क्यों ना हो, कितनी ही खूबसूरत क्यों ना हो। वला अमतु मुमिनतुन खैरुम मिन मुशरिकति वलौ अअजबतकुम। मुसलमानों, एक काली कलौटी बेहसियत बांधी ईमान वाली है तो वो तुम्हारे लिए बेहतर है उस हसीना से जो शिर्क वाली हो और कुफ्र वाली हो, उससे बेहतर है तुम्हारे वास्ते। कुरान ने ऐलान कर दिया, लेकिन हमने इल्म ही नहीं हासिल किया। अब हमारे बच्चों की बदनसीबी है, बदकिस्मती है कि माँ ऐसी मिली है कि जो अल्लाह को नहीं जानती, रसूलुल्लाह को नहीं जानती, कुरान हदीस की तालीमात को नहीं जानती, हलाल और हराम से वाकिफ नहीं, कुरान देख के पढ़ना तक नहीं आता, अल्लाह के जिक्र का शौक़ नहीं, दुरूद शरीफ पढ़ने की शौक़ नहीं, कुछ भी हो बस फैशनेबल, पूरी ज़िंदगी पूरी कॉलेज लाइफ फैशनों में गुजार ली, और जाके हमारी माँ ने, खाला ने, बहन ने ढूंढ ढूंढ के जिस परी पैकर को लाकर हमारी बीवी बनाया और हमारे बच्चों की माँ बनाया है, वो बच्चे मुल्हिद बन रहे हैं, जिंदीक बन रहे हैं, बेईमान बन रहे हैं। माँ को सिखाने को आता ही नहीं कुछ भी, कुछ दीन जानती होती तो सिखाती होती। क्या मुसलमानों ने अपनी औलाद की तरबियत की? अरे बेटियां हैं, हर बेटी वाले को सोचना चाहिए कल ये बेटी किसी की माँ बनने वाली है, इसे मुझे मोमिने कामिला बनाना चाहिए, इसे मुझे अखलाक वाली बनाना चाहिए, इसको मुझे तरबियत करके ट्रेनिंग करके अल्लाह वाली बना देना चाहिए, नबी के चाहने वाली बना देना चाहिए, इस वास्ते कि कल मेरी बेटी किसी की माँ बनेगी और जब उसकी माँ बनेगी वो बेदीन होगी तो अपनी नस्ल को बर्बाद करेगी, ख़राब करेगी। लेकिन नहीं, आपकी मोहब्बत इस पर डिपेंड करती है कि अम्मी अब्बा, अम्मी अब्बा तो खर चला गया, मम्मी पप्पा कहना आ जाए तो एक स्टैंडर्ड क्रिश्चियन मिशनरी के अंदर ले जाकर डाल देना है, ये मोहब्बत है आपकी। अच्छा पढ़े, कॉलेजों में जाए, कोई आला से आला तालीम दिला दिलाना, बस इसी पर मोहब्बत आपकी पूरी है कि सब अपने बच्चे हैं पढ़ाना लिखाना चाहिए, अपने बच्चे हैं काबिल बनाना चाहिए, बच्ची लिखी पढ़ी होगी तो अच्छे घराने में जाएगी, बच्ची लिखी पढ़ी होगी तो ऐसा होगा वैसा होगा। लेकिन भाई वहाँ जाके भी क्या होगा, इतने वाकयात हमारे सामने हैं ज़िंदगी में कि सब आज निकाह था आज ही इंतकाल हो गया, निकाह हुआ भी नहीं, तो उसकी पढ़ाई ने उसको क्या नफ़ा दिया, अब तो उसको अल्लाह फरिश्ते फौरन यही पूछने वाले हैं कि मन रब्बुक मा दीनुक, वो यही पूछने वाले हैं, वो तो सिखाया ही नहीं आपने, वो तो सिखाया ही नहीं, और बाद शादी के बाद मर गए, बाद जवानी में मर गए,
चलो पूरी जिंदगी पा के 60-70 बरस की खुशी खुशट औरत बन के मरे, तो भी मरने के बाद सवाल ये तो नहीं है कि तुम्हारे पास डिग्री कौन सी है, ये सवाल तो नहीं है कि तुमने कहाँ तक पढ़ा था, ये सवाल तो नहीं है कब्र में। सवाल कब्र के अंदर सिर्फ ये है, तुम्हारा रब कौन है, तुम्हारा दीन क्या है, यही सवाल है। वो तो हमने सिखाया हुआ नहीं है। बल्कि उलमा फरमाते हैं कि दुनिया में जबान आदमी के दिल से जुड़ी हुई है, कौल से जुड़ी हुई है, यानी हम जबान से बोलते हैं, लेकिन जब मौत हो जाएगी तो हमारी जबान का ताल्लुक अमल से कर दिया जाएगा। अगर अमल अल्लाह के मुताबिक नहीं है तो अल्लाह बोल नहीं पाएंगे। हा हा ला अदरी, हाय मैं नहीं जानता कि कौन है मेरा रब। ये सूरत हाल हमारे पास है। तो घर में आप सुनाओ, दीन सिखाओ, जैसी भी लाए हो आ गई है किस्मत से, जैसी भी बीवी है, अब है बीवी अपनी, उसको संभाल के रखना है, उसको हिकमत से सिखाओ हमारे अकीदे क्या हैं, हमारा दीन क्या है, हमारे नबी की ज़िंदगी कैसी है और कितनी प्यारी है, हमें किसके जैसा बनना चाहिए, हमें किसकी किसको अपना मॉडल और आइडियल बनाना चाहिए, सैयदा फ़ातिमा को, सैयदा आयशा को, सैयदा उम्मे सलमा को, अजवाज मुतहरात को, बनात ताहिरात को, सहाबे किराम की बीबियों और बेटियों को, हमें किसको बनाना है उसवे हसना। या आजकल बेहया और बेहिजाब सड़कों पर, शॉपिंग मॉल्स में, बाजारों में, मार्केटों में तितलियों की तरह बेहया उड़ने वाली फिरने वाली नंगी तड़ंगी हमारे लिए उस्वा हैं, या बाहया अल्लाह से डरने वाली, अल्लाह रसूल की मोहब्बत में जीने वाली सैयदा फातिमा हमारे लिए उस्वा है हसना। कल उधर में दारुशिफा से कहीं से गुजर के आ रहा था तो साथ बैठे हुए एक नौजवान ने किसी बैनर पे देख के पढ़ा कि उस पर इंग्लिश में लिखा हुआ था कि जीना है तो अली की तरह जियो, मरना है तो हुसैन की तरह मरो। तो मैंने कहा वाकई कितनी प्यारी बात है, हकीकत में यही बात है कि आपको जीना है तो आप सैयदना अली बनो, और अगर आपको मरना है तो सैयदना हुसैन की जुरत की जसारत की शहादत की मौत मरो। बहुत बड़ी बात, हर मोमिन के दिल की आरजू और तमन्ना है। लेकिन हमने कहा अल्लाह उन्हें भी तौफीक दे जिन्होंने ये लिख के लगा दिया है यहाँ पर कि वो अली जैसे जिए और हुसैन जैसे मरे, अल्लाह तौफीक उनको भी दे, हमें भी दे तौफीक। तो बातें बसा औकात बहुत अच्छी होती हैं, लेकिन खुद हम उस पर चल रहे हैं कि नहीं चल रहे हैं इसकी कोई हमें तहकीक नहीं होती, कोई इत्मीनान नहीं होता। तो अच्छी बातों से काम थोड़ी चलेगा। जैसे कादियानियों ने अपना एक लोगो बनाया और उस पर लिखा कि मोहब्बत सबसे, नफरत किसी से नहीं। तो बात तो बड़ी अच्छी है, पर कम से कम आप इस काबिल होते कि आपसे मोहब्बत की जा सके। आपने जब खातमुन्नबीयीन से बगावत कर ली तो कोई मोमिन के सीने में एक जर्रे के बराबर गुंजाइश आपसे मोहब्बत करने की नहीं, एक जर्रे के बराबर मोहब्बत नहीं हो सकती। बाप ही क्यों ना हो, बेटा ही क्यों ना हो, उससे कोई मोहब्बत नहीं हो सकती, क्योंकि ईमान सहाबा जैसे लाना है और सहाबा ने काफिर बाप की गर्दन नबी के सामने रख दी। ईमान सहाबा की तरह लाना है। कोई होगा अगर मुर्तद है, कादियानी है, क्रिश्चियन बन गया है, फुलां बन गया है, हमें उससे कोई मतलब नहीं। मोहब्बत सबसे नहीं की जा सकती। कहने को यह लफ्ज बहुत अच्छा है कि मोहब्बत सबसे, नफरत किसी से नहीं, ये कहने को बहुत अच्छा है, लेकिन जब आप इसको ईमान की कसौटी पर लाएंगे तो अलहुब्बु फिल्लाह वल बुग्ज़ु फिल्लाह। ईमान क्या है? हुजूर ने फरमाया अल्लाह के लिए अदावत और अल्लाह के लिए मोहब्बत। तो अदावत के लिए भी इस्लाम ईमान, ईमान में अदावत भी दाखिल है। किसी से रखना होगा, अल्लाह के बागी से, नबी के बागी से अदावत भी है। सिर्फ मोहब्बत सबसे नहीं है, लेकिन ये फरेब है, एक ऐसा दिखावा है जिस दिखावे से सब लोग कहेंगे भाई इनके ख्यालात बहुत अच्छे, इनके अंदर फीलिंग नहीं है। तो धोखे के जुमलों से काम नहीं बनेगा,
काम बनेगा अमल की कसौटी पर अल्लाह हर बंदे को रख के देखेगा, हर एक का हिसाब कयामत में होने वाला है, हर एक को उसके अमल पर अल्लाह देखेगा अमल हमारा कैसा है। इसलिए अजीज़ो दोस्तों, हमें अहले बैत अतहार से नऊज़ुबिल्ला किसी किस्म की कोई कुदूरत नहीं है। हमारा मानना यह है कि अहले बैत से कुदूरत होगी, मैल होगा तो ईमान भी ख़तरे में होगा। हम अहले बैत अतहार एक एक बंदे से, एक एक बच्चे से, अपने माँ बाप और औलाद से ज़्यादा मोहब्बत रखते हैं। लेकिन इस मोहब्बत का ये मतलब नहीं है कि उनकी मोहब्बत के नाम पर उनके नबी के दीन ही को हम बर्बाद कर दें, इसकी कोई गुंजाइश नहीं निकल सकती। मोहब्बत अहले बैत से ईमान का जुज़ है। हुज़ूर अलैहिस्सलाम ने फरमाया, अल्लिमु औलादकुम अद्दिबु औलादकुम अला हुब्बिल्लाहि व हुब्बि रसूलिही व हुब्बि अहले बैतिही। अपने बच्चों को तरबियत दो अल्लाह की मोहब्बत, नबी की मोहब्बत और अहले बैत की मोहब्बत। हम अहले बैत की मोहब्बत सिखाएं अपने बच्चों को, उनका मर्तबा बताएं, उनका तआरुफ कराएं और अहले बैत रिज़वानुल्लाह अलैहिम अजमईन को उनकी जगह पर रखें। जिन्होंने ये अकीदा बनाया कि अहले बैत जो है खुदा की खुदाई में शरीक हैं, अहले बैत जो हैं वो दुनिया के हुक्मरान हैं और अहले बैत जो हैं वो बादलों में बैठकर दुनिया पर अपनी हुकूमत चलाते हैं और अहले बैत ऐसे, तो ये सब तुम कहाँ से लाए हो, ना कुरान में है ना हदीस में, तो कहाँ से लाए हो? तो वो कहेंगे कि तुम्हारे पास सही कुरान नहीं है, हमारे पास सही कुरान है, हम सही कुरान में से लाए हैं। ये तो ऐसा कोई कुरान नहीं है उस कुरान के अलावा जिसका नाम मुसहफ़ उस्मानी है, जिसको सैयदना उस्मान ज़िन्नूरैन ने तमाम सहाबा को जमा करके उम्मत के लिए रिकॉर्ड बनाकर सरकारी ख़जाने में महफूज कर दिया था और पूरी दुनिया को पाबंद किया गया था जो भी कुरान पढ़ेगा इस कुरान के मुताबिक, क्योंकि यही हुजूर पर नाजिल हुआ है और इसके अलावा कुछ भी नाजिल नहीं। उस ज़माने ही में शियाओं ने यह बात फैलाई थी, इसलिए सही बुखारी में है कि कुछ सहाबा हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआलान्हु के पास आए। हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआलान्हु से उन्होंने सवाल किया कि क्या कुरान मजीद के अलावा भी आपके पास कुछ और बातें हैं या कुरान की कुछ चीज़ें रह गई हैं जो आपके पास अमानत है? सीधे जाकर हज़रत अली ही से पूछ लिया, जिनके बारे में कहते थे कि इनके पास है। तो हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने फरमाया, मेरे पास सिर्फ कुरान के अलावा और कुछ भी नहीं, जो कुरान तुम जानते हो उसी कुरान के अलावा मेरे पास कुछ भी नहीं है सिवाय इस सहीफे के जो मेरी तलवार के मुठ में बंधा हुआ है। कोई पेपर उस ज़माने का लिखा हुआ कागज़ हिरन की झिल्ली पे लिखा जाता था, दरख्त की छाल पे लिखा जाता था, तो उस ज़माने का कोई सहीफ़ा जो मेरी तलवार के मुठ में बंधा हुआ है, इसके अलावा और कुछ मेरे पास नहीं। तो पूछा कि उसमें क्या है, आप ही बता दीजिए कि उसमें क्या बात है, क्या वो कुरान के अलावा है? कहा नहीं, वो कुरान के अलावा नहीं, हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दियत के कुछ अहकाम बताए थे। दियत यानी एक दूसरे की जान को नुकसान पहुँचाया जाए तो या तो किसास है या फिर उसका तावान है, तो उसके अहकाम, उसके कुछ अहकाम हैं जो हुज़ूर अलैहिस्सलाम ने बताए थे और कुछ अहकाम जंग और जिहाद से मुतालिक हैं, बस वो कुछ मसाइल हैं जो मेरे पास इधर एक कागज़ पे लिखे हुए हैं। इसके अलावा कुरान के नाम से वही कुरान है जो तुम लोग जानते हो, इस मेरे पास कुछ भी नहीं। तो जब हज़रत अली ही से पूछ लिया गया और उन्होंने बता दिया कुछ भी नहीं है, तो अब उसके बाद उन पर तोहमत की क्या ज़रूरत है? अब इनसे कहते हैं कि भाई वो जो है तो कहाँ है, ज़रा बता दीजिए ना, ताकि हम लोग भी मुताला करें और हमको भी पता चले कि भाई हमारे पास पूरा दीन नहीं है। तो कहते हैं कि हमारे 12वें इमाम 2.5 बरस की उम्र में उसको ले के गायब हो गए थे, अब तक मिले नहीं हैं, जब वो मिलेंगे तो हमारे सामने आएगा वो बाकी का कुरान क्या है, अभी तक तो मिले नहीं हैं। 2.5 बरस की उम्र में 12वें इमाम, ज़्यादा से ज़्यादा पहली सदी के बाद उनका दूसरी सदी में वो गायब हो गए हैं, अब जब आएंगे तो वो उनका मसला है, लेकिन हमारे पास जो कुरान है एक एक हरफ मौजूद है और यही हमारी नजात के लिए काफ़ी है, इसी पर हमारा ईमान है, हम इसके अलावा किसी और कलाम के न कायल हैं न मुंतज़िर हैं, यही कलाम है, इसी पर ज़िंदगी है,
जो कुछ, और इस कलाम की तशरीह हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इरशादात और सहाबे किराम की इरशादात हैं, इसी उसकी तशरीह है, बस ख़त्म, और कुछ भी नहीं। इसमें कोई ऐसे मरासिम की इजाज़त नहीं है कि आप मुहर्रम में खुशी ना करें, शादी ना करें, मुहर्रम के अंदर आप अच्छे काम ना करें, मुहर्रम के अंदर आप काले कपड़े पहने, मुहर्रम के अंदर औरतें चूड़ियाँ ना पहने, जेवर ना पहने, मुहर्रम के अंदर औरतें मैली कुचैली और सादे लिबास में ज़िंदगी गुजारें, और मुहर्रम में आप शरबत तकसीम करें, मुहर्रम में आप रोट खाएं, ये करें। वहाँ तो बूंद बूंद को तरस के जान दे दिया अहले बैत, और यहाँ पर मज़े हो रहे हैं साहब, जिधर देखो खाया जा रहा उनके नाम पे खा रहे। मोहब्बत होती तो उनके नाम पे प्यासे रह के दिखाते, उनको तो पानी का एक कतरा नहीं मिला, लोगों ने रोक दिया, और आप दूध का शरबत पी करके खुश हो रहे हैं कि साहब हम गमे हुसैन मना रहे हैं, हम गमे हुसैन मना रहे हैं, क्या कर रहे हैं। मसल मशहूर है कि माँ पानी मांगती रही मांगती रही मांगती रही, तो वो बेटा दिया नहीं, कुछ काम में मसरूफ हूँ कुछ काम में मसरूफ हूँ, और जब वो मर गई तो उसके कब्र पे लाके भैंस बांध दी कि दूध पियो जितना पीना है, पानी नहीं पिला सका मैं, दूध पिलाने लाया हूँ, तो अब क्या पिएगी वो। जब हजरत हुसैन को मदद की ज़रूरत थी, तो मैं तफसील में ही जा सकता, तारीख पढ़ लो कि किसने गद्दारी की थी उनके साथ में, और जब वो दुनिया से चले गए तो अब सब वफादार बने हुए हैं और सब उनके जो है चाहने वाले बन गए। अल्लाह हिदायत दे, सही समझ दे, सही इल्म नसीब फरमाए, हमारे घरों से जहल और तारीकी को ख़त्म फरमाए अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त, और उसकी जगह पर इल्म की रोशनी लाए। अल्लाह ताला तमाम मरासिम से, बिदआत से, खुराफात से मुसलमानाने उम्मत की हिफाजत फरमाए। मुजद्दिद अल-फ़िसानी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि मैं हर बिदअत को दीन की बुनियादों पर कुदाल की तरह देख रहा हूँ, सब बल की तरह देख रहा हूँ, दीन की बुनियादें खोखली कर रही बिदअतें, और हम उसी में मुबतला हैं, रस्म व रिवाज के नाम पे, रस्म व रिवाज के नाम पे मुबतला हैं। मैं तो आपसे कहूँगा, चाहे आप कबूल करें ना करें, ये 2 महीने सब्र करो, बेकरियों में कितने शानदार रोट क्यों ना आते हों, ये चलाए गए हैं वहाँ से, आप उसको मत इख्तियार करो, आप सब्र करो, आपको खाना है तो उसके बाद खाओ, उसके बाद बना लो, कुछ भी करो, लेकिन इसमें सब्र करो, अगर चाहते हो कि नबी की शफ़ात मिले, वरना नबी अपने दीन के बागियों की शफ़ात नहीं करेंगे। इसलिए बहुत बड़ा ख़तरा है ऐसे काम करने से जो दुश्मनान दीन और इस्लाम ने वजूद दे के फैला दिए हैं, और हम उसे एक रस्म समझ के। हमारे सुन्नियों के घरों में कभी नहीं थे वो, नवाब मीर उस्मान अली खां इस मुल्क के आखिरी बादशाह, कुछ दिन के लिए शिया बन गए थे, चंद बरस तक वो शिया थे, और उन्होंने अपने घर में बहुत सी भवें शिया ख़ानदानों की लेके आई थी। उसका नतीजा ये हुआ कि पूरे दक्कन के समाज में शिया रसूमात फैल गए, गांव-गांव आशुरखाने बन गए, हर जगह आज़ादारियाँ शुरू हो गईं सिर्फ बादशाह को खुश करने के लिए। अन्नासु अला दीनी मुलूकिहिम, लोग बादशाहों के तरीक़े पर होते हैं, ये बादशाह बदल गया था। लेकिन फिर उसने वसीयत भी कर दी कि मैं सुन्नी मुसलमान हूँ, इसलिए उसको सुन्नियों के मुताबिक तजीज़ व तकफीन करके सुन्नियों के मुताबिक दफन किया गया। तो कुछ दिन के लिए बादशाह का बदलना आज तक के लिए उम्मत को इन खुराफात और इन बदअकीदगियों के अंदर मुबतला कर दिया। हमें तौबा करना चाहिए, अपने बड़ों बुज़ुर्गों को समझाना चाहिए कि वो भी तौबा कर लें मरने से पहले, हम सुन्नत पे ना चलें, फिर भी उतना बुरा नहीं है जितना कि बिदआत को सुन्नत समझें और दीन में दाखिल करें। इसलिए कि सुन्नत पे नहीं चलेगा तो कम से कम दिल में तो रहेगा कि भाई ये एक सुन्नत है, मैं अमल नहीं कर रहा हूँ, अल्लाह मुझे माफ़ करे, कुछ तो दिल में नदामत रहेगी, वो नदामत काम आ जाएगी इंशाल्लाह। लेकिन बिदआत और खुराफात को हवा देना, नबी फरमाएंगे सुहकन सुहकन, जब हौज़े कौसर पर बिदअत पर चलने वाले लोग आएंगे, बिदअती नहीं मुब्तदे लोग, इसलिए कि उलमा ने बिदअती से रियायत की है कि ला इल्मी से कर रहा है वो,
लेकिन जो जानते बूझते बिदात व खुराफात को चला रहे हैं, जब ये आएंगे हौज़े कौसर पर तो जिब्राइल एक पर्दा डाल देंगे, आगे बढ़ने नहीं देंगे नबी की तरफ। नबी कहेंगे कि भाई मत रोको, मेरी उम्मत है, मैं पानी पिलाऊंगा अपने दस्ते मुबारक से। तो जिब्राइल कहेंगे इन्नका ला तदरी मा अहदसु बादका, आपको अंदाज़ा नहीं है कि आपके बाद इन लोगों ने आपके दीन में कैसी कैसी बातें दाखिल कर दी थी। जब ये सुनेंगे तो हुजूर अलैहिस्सलाम की गैरत भी भड़केगी और आप फरमाएंगे सुहकन सुहकन, दूर हो जाओ दूर हो जाओ, तुम जैसे लोगों की मुझे ज़रूरत नहीं। तब क्या बनेगा? तब कौन मदद करने को आएगा? तब कौन अल्लाह के पास हमारी शफाअत लेके जाएगा? छोड़ो इन बिदातों को, खुराफात को, सुन्नत पे चलो। नहीं चल सको तो कम से कम अल्लाह से कहो कि मुझे चलना चाहिए था, मैं नहीं चल सक रहा हूँ, मुझे माफ़ कर दीजिए। इतना तो करो, चाहे ना चल सके सुन्नतों पर, लेकिन खिलाफ़ सुन्नत को लाना, अपने दीन में दाखिल करना, वो उतनी बड़ी महरूमी। अल्लाह सब की हिफाजत फरमाए। आमीन व आखिरु दावाना अल्हम्दुलिल्लाह।